तो दोस्तों कैसे हैं आप। तो दोस्तों आज हम सुबह ऑफिस के लिए निकले थे, तो हमने यहाँ ये हाईवे है बाईपास जाते हुए देखा कि एक आगे जो है वाटर पार्क बना हुआ है। उस वाटर पार्क के लिए एक यहाँ पे अच्छी व्यवस्था की गई है, क्योंकि यहाँ पे एक एरोप्लेन जहाज़, जिसे जहाज़ बोलते हैं, सेकंड हैंड जो उड़ने के लायक नहीं रहता या जिसे डिसम्बल कर दिया जाता है, वो यहाँ पे पीछे एक साइड में रखा हुआ है। दोस्तों हम दूसरी साइड में थे तो उधर जा नहीं सकते थे, तो फुटेज अच्छा आ जाता, तो इस वजह से हमने दूसरी साइड से ही उसे कैमरे से जूम करके देखा कि शायद सच में ये जहाज़ ही है क्या। तो देखा तो दोस्तों ये जहाज़ ही था, एरोप्लेन। तो ये वाइट कलर का है, ये देखो देखो। अब तो मुझे लगता है कि इसका जो इस्तेमाल करेंगे ये रेस्टोरेंट वाले, ये केवल होटल के लिए करेंगे इसका, यानी रेस्टोरेंट रहने की व्यवस्था लोगों के लिए बना देते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा है और इस एरिया में आपको देखने को मिलेगा। देखो इस साइड में यहाँ से थोड़ा सा आगे हम जूम करते हैं, देखते हैं कि आगे जो ये है वाटर पार्क, इस वाटर पार्क के लिए शायद मेरे हिसाब से ये लग रहा है, क्योंकि यहाँ पे और कोई तो व्यवस्था है नहीं है। साइड में भी कोई ऐसा जो है वो बना हुआ नहीं है रेस्टोरेंट, या तो ये जहाज़ ही है दोस्तों। तो इसमें जो है देखते हैं आगे क्या वो रहता है।